डीसी आप डी सी बी साहब अपनी साथ ही जुड़े बात करूँ सर जे प्रमाण आखी घटना बनी है पत्थर मारा कांग्रेस ऑफिस बाहर भाजपा ने कोग्रेस कार्यकर्ताओं सामसा में आई गयाों मोटो कलाफो भी अभी तैनात हो कई रीते आखी घटना बनवा पमी थी के लोग आज इजाग्रस्त थे ये सभी घटना जो बनी है और जो कैसे इसमें हुआ है और कितने लोग डिटेन और इजाग्रस्त हुए हैं इसकी समीक्षा अभी की जाएगी अभी यहाँ से जो डिटेन किए है उनका पूरा पुख्ता जानकारी कितने लोगों को और वीडियो एनालिसिस करके जो भी दोषी हैं उनको कड़ी से कड़ी सजा मिले। सर या कांग्रेस ऑफिस के अंदर भी अभी जांच चल रही है क्या जांच करने आ रहे कल रात को भी यहाँ पे कुछ लोग आए थे यहाँ पे तोड़फोड़ भी ऐसी कंप्लेन कांग्रेस के ऑफिस की तरफ से दी गई है वो दो डिफरेंट इशूज हैं। रात को जो कंप्लेन की है उसकी जाँच अलग हो रही है और अभी जो है जो घटना बनी है उसके रिलेटेड यहाँ पर जो है पुलिस अपनी जांच कर रही है सर यहाँ पे ऐसा बोला जा रहा है कि जो भाजपा के कार्यकर्ता और नेता यहाँ पे आए थे उन्होंने कुछ कहा नहीं था कोई ऐसा पुलिस को भी इन्फॉर्म नहीं किया था कि यहाँ पे ऐसे प्रोटेस्ट करने आएंगे ये बात सच है कि पहले कोई जानकारी दी गई थी ये सब इन्वेस्टिगेशन का विशु इशू है और अभी पूरी इन्वेस्टिगेशन के बाद आपको करेक्ट इन्फॉर्मेशन दी जाएगी पुलिस कर्मचारी कुछ घायल हुए इसमें जी थोड़े घायल हुए हैं और मैंने आपको बोला अभी कितने डिटेन किए हैं कितनी इंजरी हुई है सबकी अभी समीक्षा होनी है उसके बाद आपको बिल्कुल पुख्ता जानकारी मिली तो कोई सीसीटीवी मुझे ऐसा कुछ अभी तक सामने आया ऐसा उम्मीद है कि मिल जाएगा सब सब मिलेगा जो भी है अच्छा विस्तार है उम्मीद है તો બિલકુલ જે પ્રમાણે ડીસીપી શિવમ શર્માનું કેવું છે કે આ આખી જે તપાસનો વિષય છે કેટલા લોકો ડિટેન કરવામાં આવ્યા છે કેટલા લોકો આની અંદર જે ઘાયલ થયા છે તે બાબતને લઈને હજી પાકી જાણકારી નથી પરંતુ કહી શકાય કે જે રીતે પથ્થરમારો થયો છે અને ખરેખર ભાજપના જે કાર્યકર્તાઓને અહીંયા આવ્યા હતા પોલીસને આ બાબતે પહેલાં જાણ કરવામાં આવી હતી કે નથી આવી તે બાબતની તપાસ છે તે તપાસ કરવામાં આવશે અને તપાસ બાદ આખરી જે નિર્ણય છે તે લેવામાં આવશે પરંતુ મહત્ત્વની વાત છે કે કોંગ્રેસ ઓફિસની અંદર અને બહારની સાઈડ પણ સીસીટીવી કેમેરા છે તે લગાવવામાં આવે છે અને પોલીસ દ્વારા તેની પણ તપાસ છે તે કરવામાં આવશે